रात ज़्यादा होने के कारण मुझे एक ही गाड़ी दिखती है जहाँ उस पर मैं बैठ जाता हूँ। वो मुझे आधी दूर जाकर छोड़ देती है और मैं सुनसान गलियों में भटकता हूँ। मैं जैसे देखता हूँ कोई चीज़ मेरी तरफ आक्रमण करने की तरफ देख रही है और मेरी तरफ चारों तरफ घूमने लगती है। मेरा सर चकराने लगता है और जैसे ही देखता हूँ एक औरत एक ट्रेन की पटरी पे खड़ी होती है। वो देखता है, मैं जैसे ही उसको देखता हूँ मेरी तरफ बढ़ने लगती है। मैं घबरा जाता हूँ। मैं सीधा देखता हूँ और